दोस्तों ये आदमी चाकू से टमाटर काट रहा है लेकिन नहीं काट पाता। तो ये लाइटर की घिरनी को निकालता है और दो घिरनियों को आपस में जोड़ देता है और उनके बीच में रखकर चाकू को तेज करता है, फिर टमाटर को काट पाता है। लेकिन हम अपने चाकू को बहुत ही आसान तरीके से तेज करेंगे। देखिए अभी हमारा चाकू इस पेपर को आसानी से नहीं काट पा रहा है। इस कार्बाइड स्टोन की मदद से हम अपना चाकू तेज करेंगे। तो पहले स्टोन को पानी से वेट कर लेंगे, फिर चाकू को धीरे धीरे रब करेंगे। जब तक चाकू रब हो रहा है तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अब देखिए चाकू की धार। चाकू को स्टोन पर रब करने से चाकू की धार इतनी तेज हो जाती है कि बाल भी इससे इतनी आसानी से कट जाते हैं जैसे ब्लेड से शेविंग होती है।